Good morning, students. Hi, my dear kids. How are you all? Today's video is about app sound. App, app, app sound. आज हम सीखेंगे app sound. ओके, चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए. ओके, लेट्स स्टार्ट द वीडियो. वैसे आपको पता ही है, जैसे A to Z अगर साउंड हम पढ़ते हैं तो हमें इसकी जो बेसिक साउंड होते हैं वो याद आ जाते हैं. आप अगर डेली प्रैक्टिस करते होंगे, लास्ट वीडियो में जो मैंने बेसिक साउंड्स लिए थे A to Z अल्फ़ाबेट्स के, इसके अगर आप डेली प्रैक्टिस करोगे तो आपको ये साउंड्स ईजीली रीड करते आएंगे. ईजीली रीड करोगे तो लर्न कर सकोगे और आपको अच्छे से याद आ जाएंगे. नेक्स्ट, ए प. विच साउंड इज दिस? ए प. ए प. लेट्स स्टार्ट रीडिंग. सी की साउंड क्या है? क. क ए प. कैप. ग ए प. गैप. प ए प. पैप. म ए प. मैप. ट ए प. टैप. ल ए प. लैप. र ए प. रैप. जेड की साउंड ज. ज ए प. जैप. वाई की साउंड, हमेशा बच्चे वाई की साउंड रॉन्ग बोलते हैं. वाई की साउंड होती है य. य ए प. यैप. न ए प. नैप. न की साउंड जो होती है वो न ऐसे बोला जाता है. न ए प. नैप. इसी तरह से आप अगर रोज़ साउंड की प्रैक्टिस करोगे, उसके बाद ये लेटर 3 लेटर रीड करोगे तो आपको लेटर इंग्लिश रीडिंग करने के लिए आसान हो जाएगा. तो आप रोज़ प्रैक्टिस करिए इसी लेटर्स की, जो मैंने आपको रोज़ बताए हैं उसी लेटर्स की आपको रोज़ प्रैक्टिस करना है और इंग्लिश पढ़ना है. थैंक यू.